यहाँ से जाइए, काम करने दीजिए। अगर आज आपने मुझे अपने 2 मिनट दे दिए तो आप जिस घर में काम कर रहे हैं ऐसे 10 घर आपके हो सकते हैं। अच्छा। मैं आपकी पूरी जिंदगी बदल सकता हूँ। माय डियर फ्रेंड, संजीव सर के पास क्या था? आज उनके पास बंगला है, गाड़ी है, अच्छे पैसे हैं। ठीक है। उनके बच्चे इंग्लिश स्कूल में पढ़ रहे हैं। क्या आप नहीं चाहते आपके बच्चे इंग्लिश स्कूल में पढ़े, ऐसे भटके सरकारी स्कूल में? बात तो सही है। माय डियर फ्रेंड, कल को आपके भी 4-5 बंगले हो सकते हैं, समझे? कितना कमा लेते हो भैया? मेरा भी पहला चेक आया 1499 रुपए का। 700 रुपए दिन की दिहाड़ी है।